दोस्तों लड़का अपने घर से जा रहा था। उस समय वो देख लेता कि उसकी माँ एक बर्तन में पानी पी रही है। उस समय वो एक लकड़ी उठा के लाता है, उस पे कुछ कालागिरी करने लग जाता है। उससे पहले आप भगवान से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर नहीं किया कि मैं समझ जाऊंगी कि आप भगवान से प्यार नहीं करते हो। और उसके बाद वो क्या बना लेते आप देख सकते हो, आप खुद ही देख सकते हो कितनी मेहनत करके उसकी माँ के लिए एक कप बना रहा है। मतलब उस पर पूरा कप बना के पूरी क्वालिटी डाल रहा है उसमें, मतलब पूरा सुंदर सा कप बना रहा है। उसको फिट कर देता है। उनको फिट करने के बाद वहाँ पर एक सुंदर सा चित्र बना के उसको पेंट कर देता है। अच्छा सा पेंट करके वहाँ पर दिल वगैरह भी बना लेता है। मतलब अच्छा सा पेंट करके वहाँ पर दिल वगैरह बना लेता है। बनाने के बाद वो एंड उसकी माँ को देने चला जाता है। उसकी माँ को देने चला जाता है। उसकी माँ कप देख के बहुत ही खुश हो जाती है। तो दोस्तों आप भी अपनी माँ को ऐसा ही कुछ तोहफा देना और इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर देना। वो उसकी माँ उसमें पानी डाल के पी लेती है। तो उसकी माँ बहुत ही